मानो कि खाने की वजह से उसका शोर उस पे भड़क उठा कि तुम बहुत मोटी हो गई हो। आखिरकार उसने चीजी को उठा के फेंक डाला। फिर इसके बाद दोनों में जुदाई हो गई और मानो ने दोबारा से जिम स्टार्ट कर दिया, खाना पीना कम कर दिया, अपना ख्याल रखना शुरू कर दिया, किसी पार्लर वगैरह जाना शुरू कर दिया। आखिरकार वो पतली दुबली स्मार्ट बन गई। एक वक्त ऐसा आया वो पहले से भी ज्यादा खूबसूरत लगने लगी और उसका शोर हक्का बक्का चीखें निकलना शुरू हो गई।